भैया अनंत अंबानी की शादी और मिर्जापुर का फाइनल ही तीसरा सीजन रिलीज हो चुका है भाई पैसा हो हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता अब ये आपके ऊपर है आपको क्या देख के है ये लोंडा हाय आई एम योर होस्ट अमित जिस सीरीज ने कालीन भैया को मिर्जापुर में और असल जिंदगी में पंकज त्रिपाठी को बड़ा किया उसी के तीसरे सीजन में पंकज को ही कम दिखाया है लोग कर लो बात भोसड़ी के तुम इसके लिए हमारे दरवाजे पे चले आए वैसे अच्छा किया पहले एपिसोड में रिकैप दिखाया वरना कल की बात याद ना रहने वाले हम लोग तीन साल का क्या ही बड़प्पन बताओगे स्पॉइलर तो नहीं देना चाहता लेकिन भैया कहानी में एक दर्जन कैरेक्टर को डेवलप करने में काफी समय जाता है लाला जवान का पक्का है। मारकाट और गालियों से सी ये सीरीज लवा लब कालीन भैया गुड्डू पंडित यू एस पी है कालीन भैया की बीवी बिना त्रिपाठी हर बार गर्म करके ठंडा ही छोड़ देता हमको विजय वर्मा के बिना तीसरा सीजन मानो मुश्किल ही था व्यापार नया है इसलिए थोड़ा वैसे गोलू के बिना ये सीजन तो काफी मजेदार लगता खैर अंशुमन सिंह देसाई आनंद अय्यर का निर्देशन कमाल का है एटलीस्ट प्राइम वीडियो के लिए फिनोमिना सीरीज के रूप में कुछ तो ठोस काम लगता है मनन मेहता और अंशुल गुप्ता की कैची सही जगह लगी है बस मुझे यही पूछना था आप लोगों से भैया वो प्रीमियर में जो एरर आता है वो आपके प्रीमियर में भी आता है क्या ये सीरीज सेक्रेट गेम के बाद भारत में सबसे ज्यादा देखी जाने वाली सीरीज है हर एपिसोड लगभग 48 से 40 मिनट का है देसी तड़के के साथ बढ़िया क्राइम ड्रामा में देखने के लिए ये किसी ट्रीट से कम नहीं भाषा थोड़ी तो एडल्ट है अगर आप पसंद नहीं करते तो अब तो ज़ोर देके विशुद्ध चूतिया लड़के हो तुम चुप रहो